एलजी है ना भाई। प्रॉब्लम नोस। गियरबॉक्स प्रॉब्लम। पानी निकलता है, सब कुछ अच्छा होता है। कपड़ा छूट भी अच्छे जाते हैं, खाली धुलने का ना बस। धुलते नहीं ना खाली, बस और वो दूसरा वो धुलने वाला खराब हो गया वो असेंबली। अभी हो जाएगा, लाना पड़ेगा। रोटी में बंद कर देंगे। 2 बजे। 2 बजे जाने। हाँ वो मैंने भी आऊँगा शाम को।